ये पक्षी पानी में ऐसे तैरता है जैसे कि हवा में उड़ रहा हो। दरअसल इसका नाम पफिन बर्ड है, जो कि उत्तरी अटलांटिक महासागर में पाए जाते हैं। ये पक्षी छोटी मछलियों का शिकार करने के लिए पानी में 200 फीट गहराई तक जाते हैं। इसके अलावा ये पक्षी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ते हैं और तटीय चट्टानों के बीच में घोंसला बनाकर रहते हैं। पफिन्स को उनकी रंगीन तिकोणीय चोंच के कारण समुद्री तोता भी कहा जाता है। और आपको साइंस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।